हेलो फ्रेंड्स। बच्चों की पहली सर्दी है, उन्हें बचा के रखना, ऐसा सब बोलते हैं। पर मेरा मानना ऐसा है कि सभी बच्चों को हर साल जब सर्दी शुरू होती है और जब सर्दी ख़त्म होती है, दोनों समय विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इस समय बच्चों को सबसे ज़्यादा सर्दी होने की संभावना होती है। मैंने पहला एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने बताया है कि बच्चों को कफ एंड कोल्ड होने से कैसे बचाएं। अगर उसके बाद में भी कफ और कोल्ड हो जाए तो इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कुछ घरेलू उपाय जिनसे आप आसानी से बच्चों की सर्दी जुकाम को सही कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। प्लीज दीप्ति पाली टीवी को सब्सक्राइब करें, इस बेल को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो के लिए। बच्चे की सर्दी दूर भगाने के लिए सबसे आसान घरेलू तरीका है लहसुन। जी हाँ, गार्लिक। आप ये न्यूबॉर्न बेबी को भी यूज़ में ले सकते हैं। आप क्या कीजिए कि लहसुन की 5 कलियाँ ले लीजिए, उसको छील लीजिए। अगर बच्चा छोटा है तो, बड़ा है तो 10 कलियाँ ले लीजिए और छीलने के बाद सुई की सहायता से उसे धागे में पिरो दीजिए और एक माला बना लीजिए। और जब वो बच्चे को आप पहनाएं तो सारी कलियाँ आगे आना चाहिए, यहाँ से यहाँ तक, और वह उसके जो ड्रेस पहनता है उसके अंदर उसको डाल दीजिए, जिससे बच्चा मुंह में ना ले। और इससे क्या होगा कि जब बच्चा पूरे टाइम इस माला को पहने रहेगा तो उसका जो गार्लिक का स्मेल आएगा उससे बच्चे का कफ धीरे धीरे गलने लग जाएगा और बच्चे को बहुत जल्दी अपने उसके कफ एंड कोल्ड में आराम मिल जाएगा। अगर जब ये सूख जाए तो फिर आप दूसरी माला बच्चे को पहना दीजिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि बच्चा इसको मुंह में खा लेगा तो फिर आप ये भी कर सकते हैं कि 4-5 लहसुन की कलियां ले लीजिए और उसको छीलने के बाद तवे पे सेक लीजिए। साथ में एक छोटी मुट्ठी अजवाइन की ले लीजिए, उसे भी तवे पे हल्का सेक लीजिए। और उसके बाद में एक कपड़ा लीजिए, कोई रुमाली ले लीजिए और उसकी पोटली बनाइए, उसमें ये सब सामान डाल दीजिए और जब बच्चा सोए तो उसके सिरहाने इसे रख दीजिए। तो उसकी जो स्मेल आएगी बच्चे को, वह उससे भी बच्चे का कफ बहुत जल्दी गलेगा। साथ में सिर्फ आप अजवाइन का भी उपयोग कर सकते हैं। आप क्या कीजिए कि जो अजवाइन होती है उसको हल्का सा सेक लीजिए तवे पे। जो उसका स्मेल आता है जब आप सेकेंगे या उसका धुआं निकलता है, पास में बच्चे को रखिए, देखिए बच्चा जले ना, पर उसका जो स्मेल आएगी जब बच्चे को, तो उससे भी बच्चे का कफ गलने लग जाएगा। उसके बाद में आप क्या कर सकते हैं कि एक पोटली में अजवाइन डाल लीजिए, कपड़े की पोटली बनाइए और उसे या तो आप प्रेस पे या फिर तवा गरम रख लीजिए अपने पास में और बच्चे को सिर्फ एक इनर पहनाइए वो पतला सा। और आप क्या कीजिए कि बच्चे के जो छाती है उसके ऊपर उस पोटली को, देखिए बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, बिल्कुल हल्की सी हो वो, और उससे सेक कीजिए। इससे क्या होगा कि बच्चे का जितना भी कफ बना होगा वह सब गल जाएगा और बच्चे को बहुत जल्दी आराम हो जाएगा। इसके बाद में हम मसाज भी बच्चे को दे सकते हैं। उसके लिए आप क्या कीजिए कि सरसों का तेल लीजिए, तो आप एक छोटी कटोरी सरसों का तेल ले लीजिए, उसमें 5 लहसुन की कलियां डाल दीजिए छील के, और साथ में करीब छोटी सी मुट्ठी में मतलब 2 चम्मच अजवाइन ले लीजिए। तो जब आप तेल को, सरसों के तेल को गरम करेंगे और अच्छा गरम हो जाएगा वो, तो उसमें सबसे पहले आप गार्लिक डाल दीजिए। जब वो हल्का सा ब्राउन होने लगे तब गैस को बंद कर दीजिए, फिर उसके अंदर अजवाइन डाल दीजिए। और जब वो ये सब चीज़ें जब ठंडी हो जाए तब वो जो तेल है उसको गुनगुना हल्का वापस कीजिए और उसकी मालिश आप बच्चे के यहाँ हथेली पे, बच्चे के पैर के पंजों पे और बच्चे की छाती पे, पीठ पे और यहाँ पे भी थोड़ी सी कीजिए। पर ये बस इस बात का ध्यान रखना है ये करने के बाद में कि बच्चे को हवा में 1-2 घंटे मत लेके जाइए, पंखे के नीचे मत सुलाइए। उनको पैर में मोजे, हाथ में मिटन्स, ये सब आप पहना दीजिए तो बच्चा, और फिर उसके बाद में अगर ये बच्चा सोने वाला हो और तब करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि ये मसाज करने के बाद बच्चा सो जाएगा, तो उससे बच्चे का जो कफ है वह बहुत जल्दी गलेगा और उसको बहुत आराम मिलेगा। हमें बच्चों को स्टीम ज़रूर देना चाहिए जब उन्हें सर्दी हो जाए। मेरे पास ये विक्स का स्टीमर है, मैं यूएस में रहती हूँ, यहाँ पे इस तरह से स्टीमर मिलते हैं। आप क्या कीजिए कि एक स्टीमर परचेज़ कर लीजिए, इस छोटे साइज़ के भी आते हैं और वह 100-200 रुपये में आ जाते हैं। आप वो परचेज़ करके जिस कमरे में बाहर से सबसे कम हवा आती है उस कमरे को और पैक कर लीजिए
और उसमें सादा पानी डालिए स्टीमर में और लगा के 10-15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। पूरे कमरे में भाप भाप हो जाएगा, तब बच्चे को लेके आइए। जब वो स्टीम बच्चे के शरीर में जाएगी तो उससे बच्चे का कफ अपने आप ही पिघलने रखेगा। बस इतना ध्यान रखिए कि बच्चा उस स्टीम लेते समय जल ना जाए। थोड़ा कभी कभी क्या होता है कि वह स्टीमर एकदम पानी भी छोड़ देता है, तो इस बात का ध्यान रखिए। अगर आपके पास स्टीमर ना हो तो आप भगोनी में पानी गर्म करके अच्छा तेज और फिर उससे भी बच्चे को स्टीम दे सकते हैं, पर उसमें ध्यान रखिए कि बच्चा जल ना सके। और जब आप ऐसा स्टीम दे दें तो उसके बाद में बच्चे का कफ पिघलने लगेगा। और तब मैंने अपने पहले वीडियो में भी बताया है कि इस तरह से नोज़ी जो क्लीनर आते हैं वो परचेज़ कर लीजिए। ये आपको अमेज़ॉन पे मिल जाएंगे, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूँगी। तो ये 200 रुपये के अंदर आते हैं। और आप क्या कीजिए कि इस तरह से पहले इसे प्रेस कीजिए, थोड़ा सा तिरछा करके नाक में डालिए बच्चे की, और फिर धीरे धीरे छोड़िए, तो पूरा जो कफ है वो इसमें आने लग जाएगा। और आप इसको बाद में क्लीन करके अगली बार यूज़ कीजिए। तो उससे क्या होगा कि बच्चे का कफ पूरा गल जाएगा और बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा। तो ऐसा आप दिन में 3-4 बार कीजिए। जब बच्चे को सुला रहे हो या फिर बच्चे को कुछ खिला रहे हो, बच्चा फीड कर रहा हो, तब इसको उसके पहले इसको ज़रूर कीजिए, तो बच्चा आसानी से कुछ भी खा लेगा। जब मेरे बच्चों को सर्दी होती है तो मैं अपने पापा को कॉल करके बोलती हूँ, तो पापा का जवाब हमेशा यही होता है कि तुम स्टीम दो। मेरे पापा चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं, तो डॉक्टर भी यही चाहते हैं कि बच्चों को अननेसेसरी दवा देने से अच्छा है कि हम स्टीम या इस तरह से उपाय करें जिससे बच्चे की सर्दी जल्दी ठीक हो सके। उसके बाद में नोज़ी में डालने के ड्रॉप आते हैं, आप उसे यूज़ कर सकते हैं। जब आप स्टीम दे दें फिर नोज़ क्लीन कर लें, उसके बाद में वो ड्रॉप डालिए तो बच्चे को काफ़ी आराम होगा। और यह पूरा प्रोसेस दिन में 3 से 4 बार कीजिए तो बच्चे की सर्दी बहुत जल्दी ठीक हो सकती है। आप बच्चों को काढ़ा भी दे सकते हैं। अगर आपका बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो आप क्या कीजिए कि 10-12 पत्ते तुलसी के ले लीजिए, एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लीजिए, उसे कीस लीजिए, और इसके अंदर आप क्या कीजिए कि 1 चम्मच अजवाइन ले लीजिए, और जितना ये है उससे डबल मात्रा में गुड़ ले लीजिए, और 1 छोटा गिलास पानी लीजिए, उसमें इस सबको उबालिए अच्छे से। और जब यह आधा रह जाए तो फिर ठंडा होने के बाद में सुबह शाम आधा चम्मच बच्चे को पिलाइए, इससे उसकी सर्दी में काफ़ी आराम होगा। आप अगर बच्चा 2 साल से बड़ा है तो आप क्या कीजिए कि यह काढ़ा तो दे ही सकते हैं, उसके साथ में आप आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर और आधा चम्मच, पहले आप अदरक ले लीजिए, उसको किस लीजिए, उसका रस निकाल लीजिए, और इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर दीजिए और इसमें 2 चम्मच शहद मिला दीजिए जिससे बच्चा आसानी से ले ले। और उसे अच्छे से मिक्स करके यह 1-1 चम्मच सुबह शाम बच्चे को दीजिए। इससे बच्चे की सर्दी खांसी में बहुत ही आराम होगा। यहीं पे हूस्टन में मेरी दीदी रहती है, रूपाली दीदी, वह हमेशा दवा की जगह बच्चों को यह देती है, इवन बड़ों को भी यह यूज़ करवाती हैं, तो उससे सर्दी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। बच्चे को ब्रेस्ट फीड जरूर कराएं, उससे बच्चे का इम्यून सिस्टम मजबूत होगा, तो इस तरह के जो भी इन्फेक्शन होते हैं उससे लड़ने में उसके शरीर को आसानी होगी। और साथ ही क्या होता है इससे कि बच्चे के शरीर में पानी की कमी नहीं होती। अगर बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो उसे जूस और पानी भी साथ में पिलाएं, तो अगर उसे इस तरह से सर्दी हुई या कोई इन्फेक्शन होगा तो बच्चे के शरीर में पानी की कमी बिल्कुल भी उस समय नहीं होना चाहिए। और बच्चे को जब सर्दी हो तो करवट लेके ज़रूर सुलाएं, उससे बच्चे को सांस लेने में आसानी होगी और बच्चा अच्छे से सो जाएगा। आप मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर आपको कुछ प्रश्न हैं इस बारे में तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं जवाब ज़रूर दूंगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, दीप्ति पाली टीवी को।